अरे यार भैया ये कैसी लीड दे यार, एक में आवाज आ रही है, एक में आवाज ही नहीं आ रही यार। अरे यार ये देखो यार, अपने फोन की सेटिंग में जाना है, यहाँ पर सर्च करना है MONO स्पेस, यहाँ पर लिखे आ जाएगा मोनो ऑडियो, इस पर क्लिक करना है। ये आपका ब्लू लाइन पूरा राइट होगा फुल, इसे हाफ पे करके और इसे ऑफ कर दो। ये लो सही हो गया, चेक करो। लगा मैं चेक करूंगा यार अब तो भैया दोनों में से किसी में आवाज नहीं आने की, नई लीड दे दो यार।